तो भाई आज की इस कंप्लेंट में ये मशीन आपकी वोल्टास बेको, तो कस्टमर की शिकायत थी कि ये कपड़े ड्राई नहीं कर रही। ठीक है, तो भाई हम गए, हमने जाके देखा मोटर नहीं चल रही थी, लेकिन इसके ड्रम में हमने एक बार हाथ डाला, उसको घुमाया, उसके बाद मशीन वर्क करने लगी ठीक से। तो कस्टमर काफ़ी टाइम से परेशान था। तो ऐसी शिकायत आती रहती है मशीन में, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और अब कपड़े अच्छे से ड्राई हो रहे हैं और ये आप लोग देख ही सकते हैं, इसमें पानी अच्छे से आ रहा है बाहर।